जानते हैं आज के पेट्रोल और डीजल के दाम क्या हैं। गोवा में 1 लीटर पेट्रोल का दाम 99 रुपये 89 पैसे और डीजल 95 रुपये 46 पैसे। गुजरात में 1 लीटर पेट्रोल का दाम 100 रुपये 28 पैसे और डीजल 98 रुपये 39 पैसे। हरियाणा में 1 लीटर पेट्रोल का दाम 100 रुपये 50 पैसे और डीजल 91 रुपये 62 पैसे। हिमाचल प्रदेश में 1 लीटर पेट्रोल का दाम 101 रुपये 18 पैसे और डीजल 92 रुपये 27 पैसे। जम्मू कश्मीर में 1 लीटर पेट्रोल का दाम 105 रुपये 56 पैसे और डीजल 94 रुपये 18 पैसे।